क्या आपका फ्रिज भी एकदम अनऑर्गेनाइज पड़ा रहता है? तो दोस्तों हम आपके लिए लेके आ गया है फ्रिज स्टोरेज बॉक्स, और ये 4 ग्रिड वाला आपको मिलने वाला है। इसमें आपको ड्रेनर भी मिल जाएगा और साथ ही आपके जगह को बहुत ही स्पेस सेविंग बनाने वाला है। ये आपको बहुत ही अफोर्डेबल रेट पे मिल जाएगा। ड्यूरेबल है, फूड ग्रेड प्लास्टिक मटेरियल से बना हुआ है। 4 ग्रिड डिवाइडर आपको मिलेगा। बिल्ट इन ड्रेनिंग लेयर भी दिया गया है, तो जिससे आपकी जो भी वेजिटेबल्स है ना उसमें पानी नहीं रहेगा और बिल्कुल वेजिटेबल्स खराब नहीं होंगे। बहुत ही फ्रेश वेजिटेबल्स आपके रहेंगे इसमें। लेकिन इस प्रोडक्ट का स्टॉक हमारे पास लिमिटेड है। इस पे लिमिटेड टाइम का ऑफर भी लगा हुआ है, तो प्रोडक्ट परचेस करने के लिए नीचे दिए गए बटन पे क्लिक कीजिए।